2 दिन पहले जब दिल्ली में आंधी बारिश आई थी ना रात के टाइम पे, तो मेरी चिड़िया के दाने ये ना सड़ गए। इसमें पानी चला गया और ये अंदर ही अंदर ना सड़ करके पूरा का पूरा ख़राब हो गया। तो ये खाने लायक नहीं बचा था। तो मेरी नज़र इस पे पड़ी तो सोचा चलो इसको बदल ही देते हैं। तो फिर सबसे पहले मैंने इसे उतारा, इसको खाली किया और खाली करने के बाद ना इसमें से बहुत ही ज़्यादा बदबू आ रही थी। मतलब ये खाने लायक बिल्कुल ही नहीं बचा था कि चिड़िया इसे खा सके। तो सबसे पहले मैंने इसे खाली किया और खाली करने के बाद इसे धोया, और धोने के बाद इसमें हमने ना दूसरे चावल के दाने डाल दिया, और डालने के बाद इसे फिर हमने वापस इसकी जगह पर रख दिया, क्योंकि इसमें से ना रोज़ चिड़िया आती है और दाना खाती है। तो इसे मैंने इसे वापस इसकी जगह पर प्लेस कर दिया। तो इस तरीके का काम ना ज़्यादातर हम अनदेखा कर देते हैं, लेकिन हमें ऐसे नहीं करना चाहिए।